गाड़ी में कहाँ पे डैमेज है, कहाँ पे डैमेज नहीं है, तो बाद में कुछ प्रॉब्लम हमें फेस नहीं करनी पड़ती कस्टमर के सामने। ओके, और बिलिंग में और बाकी सर्विस रिमाइंडर्स में कैसे हेल्प करता है मैडम आपको? सर उसी टाइम पे जब हम जॉब कार्ड ओपन करते हैं उस टाइम पे वो कस्टमर्स को मैसेज डालता है कि यहाँ पे आपकी जॉब गाड़ी हमें रिसीव हो गई है। एट द टाइम ऑफ डिलीवरी वो कस्टमर्स को मैसेज डालता है कि आपकी गाड़ी रेडी है, आप रिसीव कर सकते हैं। ओह वेरी नाइस। देयर फंक्शंस आर वेरी गुड। ओके गुड, ठीक है।